राज्य में वर्तमान वर्षा देखा मिलूँ। राज्यर अनेक स्थान में प्रबल वर्षा होगापी पाग बर्तमान अनुकूल रही। घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षा होगा बोली बर्तमान भारतीय पाणीपाग स्पष्ट करिछि। नमस्कार दर्शक बंधु, पाणीपाग अपडेट रे आपनको स्वागत। आपण देखिपे वर्तमान स्थिति रे पश्चिम भारत एवं पूर्व उपकूल रे बादल मात्रा सबुठु अधिक रही एवं बंगोपसागर मध्य सृष्टि होईछि घूर्णिबलय, जहाँ 24 घंटा मध्य गोटे लघुचाप केन्द्र सृष्टि हो पारे आपणकर पश्चिमबंग निकट में बा उत्तर बंगोपसागर रे। किंतु यह घनीभूत होबार आशंका रही, किंतु बहुत घनीभूत होब नाही। यार प्रभाव में ओडिशा समेत राज्यर विभिन्न अंचल देशर विभिन्न स्थान में मध्यमरु प्रबल वर्षा, स्थान विशेष में अति प्रबल वर्षा हेब दर्शक बंधु। किंतु जानिबा पूर्व ओडिशा पाणीपाग जानिबा पूर्व आपण देखंतु मौसुमीर रेखा वर्तमान कोठी पहुंचलानी। दर्शक बंधु, सारा भारत में वर्तमान मौसुमी वर्षा आरंभ हो जाइछि। पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण सबुठी वर्तमान मौसुमी वायुर आरंभ हो जाइछि वर्षा। किंतु राजस्थान ता सहित पंजाबर किछि अंचल, हरियाणार मध्य किछि अंचल रे वर्तमान मौसुमी वायु वर्षा अपेक्षा किंतु आगामी 12 घंटा मध्य यही सब स्थान मानक मौसुमी वायु छुए पाग अनुकूल हो पारे। सेपटे आंचलिक पाणीपाग सूचना देछि कि ओडिशार विभिन्न अंचल में तुहाको तुहा वर्षा हो पारे। आपनकर जो रहुछि नवरंगपुर ता सहित कलाहांडी एमिति कि रायगड़ा एवं गजपत जिलार केतक अंचल में मध्यमरु प्रबल वर्षा स्थान विशेष में हम 7 सेंटीमीटर रु प्राय 12 सेंटीमीटर पर्यंत प्रबल वर्षा हेब। ता सहित पश्चिम ओडिशा जेमिति कि सुंदरगढ़ रहुछि, ता सहित संबलपुर आपन जो रहुछि केउझर, मयूरभंज यही सब जिला मानक प्रबल वर्षा हो पारे। किंतु दर्शक बंधु, स्थान विशेष हम किंतु वर्षार परिमाण धीरे धीरे बढ़े पाग बर्तमान अनुकूल हो पारे। आपण मोबाइल के देखंतु बाहर चलन माध्यम कौन रही पाणीपागर सबुठु बड़ अपडेट। दर्शक बंधु, वर्तमान स्थिति में आप देखिपे उत्तर बंगोपसागर किंबा पश्चिमबंग उपकूल में गोटे घूर्णिबल रही यह धीरे धीरे स्थल भाग को जावाक चेष्टा करुछि। किछि मात्रा रे प्राय प्रेसर रहुछि 1000 प्रेसर तलक रही। जितेबाला कौन लघुचाप 1000 प्रेसर तलक रहिबो ता माने लघुचाप घनीभूत होबा पई पाग अनुकूल हेबो। किछि मात्रा रे स्थल भाग रही, किछि भाग रे जल भाग रही। सेतिपई वर्षा मात्रा अधिक पश्चिमबंग, झारखंड, छत्तीसगढ़ रहिबो। किंतु ओडिशा मध्य रहिबो, विशेष करी उत्तर ओडिशा दर्शक बंधु वर्षार परिमाण बहु मात्रा रहिबो। 25, 26, 27 तारिख में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेब। उत्तर पूर्व राज्य गुड़िक अति भयंकर वर्षा हो पारे, एमतीक बन्या भली स्थिति देखा मिल पारे। सेहीपरि आपनकर जो रहुछि महाराष्ट्र अंचल वर्षा मात्रा बढ़िबो। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश ता सहित अन्य राज्य गुड़िक वर्षा देखा मिल पारे बोली बर्तमान वायुर चलन माध्यम जना पड़ुछि। किंतु ओडिशार साधारणतः वर्षा को जदि देखिबा भल वर्षा हेब, कौन स्थान में विक्षिप्त वर्षा होबार आशा नाही। किंतु पश्चिम उपकूल वर्षार मात्रा धीरे धीरे बढ़े पाग अनुकूल हेब। जमितिक नुआपड़ा रहुछि, बलांगीर रहुछि, ता सहित अनुगुल यही सब जिला गुड़िक आसंता काली ठारू धीरे धीरे वर्षा बढ़े पाग अनुकूल हेब। किंतु सर्वप्रथमे उत्तर ओडिशा हेब। दर्शक बंधु, मुझे कहली बर्तमान आप देखु बर्तमान उत्तर ओडिशा ही वर्षा रहिबो। बर्तमान बंगोपसागर सृष्टि होइतिबा लघुचाप घूर्णिबलय धीरे धीरे लघुचाप रूप नब एवं यार प्रभाव में भल वर्षा हेब। किंतु दक्षिण भारतर केतक अंचल में पाग सामान्य शुष्क रहिबो। किंतु मोटामोटी कह गले दर्शक बंधु उत्तर पूर्वांचल एवं पश्चिम उपकूल ता सहित उत्तर भारतर केतक अंचल में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेब। समय अनुसार विंडोडिया चैनल रे आपण समस्त पाणीपाग खबर जानी पारिबे। आज पे एतिकी, पुणी देखबा आसना काली आ एक नुआ अपडेट रे। नमस्कार, जय जगन्नाथ दर्शक बंधु।